माता वीडियो करते हो सुनाई दाढ़ी तो राय नांगलिया पिता काटते रखते हो गाइस अच्छा पढ़ रहे हैं रे এইটাই ছেড়ে দিও ধাক্কা নেয় बोल रहे हैं कने माता चोद गहमे बेसी কথা আছে क्या फिर दिया देखिए इसको खाना नहीं देता है जब तक मछली नहीं पकड़ेगा तब तक इसको खाना नहीं मिलेगा इसलिए मछली पकड़ता है दिन रात